वेलकम टू जन्नत। वेलकम मरहबा, वेलकम टू दी व्लॉग। अभी मैं निकला था घर से थोड़ा भीगने के लिए। अब देखो मुझे क्या मिल गया, दिख रहा है? कमाल की जगह है, कमाल की जगह है। मैं पूरे 2 घंटे से घूम रहा हूँ, भीग रहा हूँ। अभी वाटरफॉल से निकला, अभी फिर मेरा मन कर रहा है वाटरफॉल में जाने का। अभी खबर आई है एक बड़ा वाटरफॉल है, तो अभी मैं जा रहा हूँ उधर वाटरफॉल देखने के लिए। 2 बंदे मिल गए, एक्चुअली वो लोग जा रहे थे, तो मैं भी वो लोग को ज्वाइन कर लिया। ये आगे 2 लड़के चलते, ये लोग को मैं फॉलो कर रहा हूँ। 1/2 किलोमीटर तो चल चुका हूँ अभी तक, अभी तक वाटरफॉल दिखा नहीं। ये वहाँ पर वाटरफॉल है, पता नहीं दिख रहा है या नहीं कैमरे में, पर जाने के लिए रास्ता नहीं मिल रहा, पानी का फोर्स ज़्यादा है। और ये फैजान, अब्दुल, पहले गए थे तुम लोग? जहेज के बाद हम लोग ने इतना सा क्रॉस किया, सिर्फ इतना सा क्रॉस किया वो वाले पानी में जाने के लिए। ये किसका बंगला है? इधर एक बंगला है प्यारा सा किसी का। तो यहाँ से मैं निकल रहा हूँ, निकलने का टाइम हो गया। बैटरी भी ऑलमोस्ट डेड है। प्लेस तो अच्छी थी, नेचर से कनेक्ट हो। बाय लोग, फैजान और अब्दुल को अभी बाय करेंगे। तो बाय बाय, फिर मिलते हैं। बाय बाय, टेक केयर।